077 और अब हम जा रहे हैं ट्रांसफर कनेक्शंस पे। तो हम पहुंच गए लिथुआनिया विलनेस और काफ़ी अच्छा सनसेट होएगा यहाँ से। मतलब कमरा तो काफ़ी अच्छा है, बट हॉस्टल वाली ही बात है। मैं आज तक हॉस्टल में रहा नहीं और यहाँ पे हॉस्टल वाले ही लाते हैं पूरे तरीके से। अगर तो मुझे कोई रूम पार्टनर सही मिल जाता है भाई, मैं रूम चेंज कराऊंगा जैसे जैसे सब कुछ होएगा, तो उसके बाद देखते कैसा सीन बैठेगा। पर अभी कोई रह रहा था यहाँ पे, मतलब अभी भी रह रहा है, आएगा तो अभी रूम के हालात दिखाता हूँ। और वॉशरूम में 5 बंदों के साथ शेयर करना है, किचन भी 10-15 लोगों के साथ शेयर करना है, पर जो भी है व्यू बहुत अच्छा है। तो देखते हैं, काफ़ी एडवेंचरस होने वाली है मेरी लाइफ लग रहा है आने वाले 4-5 साल। क्योंकि एक तो आते ही मैं मतलब बस पे चढ़ गया, पता था नहीं कि बस जाना किधर है, जाएगी किधर, क्या है क्या नहीं है। चढ़ गया बस पे और बस चढ़ के घूम गया मैं। घूम गया फिर मुझे भाई साहब मिले आके, तो मैं गलत, मतलब बस तो सही चढ़ी थी, आगे निकल गया पीछे निकल गया, पता नहीं कहाँ पहुँच गया। फिर 2-3 भाई मिले दिल्ली के लग रहे थे, उनसे पूछा, मैंने कहा विलनेस चेक कर यूनिवर्सिटी का क्या सीन है, कहाँ नहीं है। फिर उन्होंने वो साथ में आए, वो ले आए यहाँ पे, फिर हॉस्टल के आए। अभी देखते क्या क्या होता है। अभी तो मैं काफ़ी थक चुका हूँ, पता नहीं क्या वीडियोस बन रही है क्या नहीं बन रही। आगे जाके थोड़ा इसको ठीक करेंगे, अभी तो मैं थका भी बहुत हूँ। चलो मिलते हैं थोड़ी देर में, क्या पता मेरा शायद रूम भी चेंज होएगा अभी। ओके सीढ़ियाँ चढ़ गया हूँ, सांस चढ़ गई। अब देता हूँ सारे अपडेट तरीके से बैठ के, सारी कहानी सुनाता हूँ। तैयार रहना कहानी सुनने के लिए, बड़ी इंटरेस्टिंग है। पहले लोकेशन पे बैठता हूँ, बढ़िया लाइट आती है वहाँ से। तो वेलकम बैक। तो हम देते हैं आपको सारे अपडेट, क्या क्या रहा हमारे इस 1.5 दिन में। और 1.5 दिन में मेरी लाइफ का ऐसा चैप्टर बना है, मैं क्या बताऊँ। क्योंकि सब कुछ फर्स्ट एक्सपीरियंस। और मधुमक्खी आते हुए मेरे पास, चलिए। हाँ, तो कल मैं उतरा यहाँ पे 4 बजे और मेरे पास वीज़ा कार्ड नहीं था, कैश था मेरे पास। तो मैंने ऊबर चेक करी तो वो कैश लेन से मना कर रही थी। फिर वहाँ पे मुझे एक भाई मिला सुजल नाम का, ठीक है। उन्होंने कहा भाई कि ऐसा है, हम तो जा रहे हैं यार दोस्तों के साथ, ठीक है, सेम कॉलेज था। तो वो कहते ये वाली बस से यहाँ से वहाँ चल जाओ और वहाँ से कॉलेज आ जाएगा सीधा। अब पहली जगह का तो नाम मुझे याद था, बस चढ़ के चला गया। उसके बाद पकड़नी 30 नंबर की बस, वो भी मुझे याद था, पर मैं जगह का नाम भूल गया, ठीक है। तो वहाँ पे जाके मैं एक उसमें गया, कैबिन बने होते हैं यहाँ पे बड़े से, मतलब एक रूम सा बना होता है। वहाँ पे आप ना बस कार्ड के लिए कार्ड इशू करा सकते हो। और वो बहुत सारी चीज़ों के उसको रिचार्ज कराते हो तो, और वो हर चीज़ में लगता रहता है और आपकी टिकट कटती रहती है। मैंने कार्ड बनवा तो लिया मैंने 2 यूरो का, 2.5 यूरो लगे मेरे। फिर उसके बाद मैंने पूछा उनसे कि इधर जाना, अब इधर पहुँचूँ कैसे। वो कह रहे हाँ कार्ड यूज़ करो पहुँच जाओगे।
मैंने कहा अच्छा जी, मैंने कहा ये बात तो मुझे ही पता है। फिर मैं चला गया, मैं बाहर गया और फिर बस स्टैंड के आगे बैठे थे पाजी, 2 पाजी बैठे हुए थे, ठीक है, और 2-3 उनके दोस्त बैठे। मैंने कहा देखो जी ऐसा है, मैं आ गया हूँ थक, और मैं करके आया हूँ बड़ा लंबा सफ़र, और मैं जस्ट फ्लाइट से उतरा हूँ और मुझे इधर जाना है कॉलेज में। मैंने कहा मुझे एक बता दो कि क्या पकड़ूँ, कहाँ उतरूँ। कह रहे हम भी इसी कॉलेज के हैं। 1 सेकंड यार, ये मधुमक्खी तो मुझे लग रहा है मुझे खिड़की बंद कर देनी चाहिए, चली गई वैसे, ठीक है। तो उनने कहा कि हम भी इसी कॉलेज के हैं, तो हम भी यहीं जा रहे हैं। तो मैंने कहा चल ठीक है। मैंने कहा एक काम करो, मुझे भी साथ ले चलो डॉर्मेट्री तक, क्योंकि मैं गया हूँ थक। तो दोबारा खोल दे तो है भाई यार, अभी एक तो मधुमक्खी नहीं होगी, क्या हो गया, एक दिन बात नहीं करने तेरी, चली गई। अंदर आ जाएगी, छुप जाएगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी, इसलिए मधुमक्खी से डरता नहीं हूँ मैं, ठीक है। तो उन्होंने सामान वान उठाया, मुझे हेल्प आउट किया और हम पहुँच गए डॉर्मेट्री। फिर वहाँ के मुझे रूम इशू हुआ 1109A, 11th फ्लोर पे। तो 1109 में तो वहाँ पे एक बिग बॉय रहता था, बिग बॉय समझ जाना आप, ठीक है। तो बिग बॉय रहता था और उसके भाई ने उसने रूम इशू करा रखा था अपने भाई के नाम पे, बैग ले, ओ सही है, नाइस, ठीक है। तो उसने अपने भाई के नाम पे रूम इशू करा रखा था। तो उसने कहा कि इधर जाओ, यहाँ पे एक इंडियन रहता है 1111A में। तो 1111A में जब मैं आया तो वहाँ पे मिला हमें मोहित भाई, जो मेरे से 3 साल बड़े, ठीक है। तो मोहित भाई ने हमें शरण दी और रात को खिलाया दाल चावल, और मज़ा सा आ गया खाना खा के, क्योंकि मैंने तो फ्लाइट में ही खाया था, उसके बाद से मैंने कुछ खाया नहीं था। घर पे मैंने झूठ बोल दिया था कि मैंने सैंडविच खा लिया, जबकि मैंने खाया नहीं था। और मोहित भाई ने हमें खिलाया दाल चावल। फिर उसके बाद चीज़ें थोड़ी सॉर्ट आउट होनी चालू हुई। अब इस कमरे में एक लड़का रहता है, वो अभी चेकआउट करेगा 31 को, चेकआउट करेगा 30 है, तो आज का दिन मैं यहीं रहूँगा। और उसके बाद मेरा मतलब लीगली मैं अपना 1111A करा दूँगा रूम। अभी मैंने नीचे ही बोल रखा है, वहाँ पे एक जो मैनेज कर रहा था वहाँ पे एक इंडियन में था। मैंने कहा भाई अभी मैं ऐसा है कि उधर दिखा देना कि मैं 1109A में रह रहा हूँ, पर मैं 1111A में रहूँगा, क्योंकि लड़का है नहीं वहाँ पे। और अपना आके वो जब चेकआउट कर जाएगा तो मेरा लीगल नोटिस बनता है, क्या क्या कहते हैं उसे, कॉन्ट्रैक्ट। तो कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा मेरा। उसके बाद अपना यहाँ पे सारा सेटअप बिठा देंगे, पीछे टेबल है, यहाँ पे एडिटिंग कर लेंगे, मेरा बेड, ठीक है। नहीं आपको नहीं दिखा रहा है, टेंशन मतलब। तो अपनी डॉर्मेट्री यहाँ पे होती है साफ मंडे को, वॉशरूम वगैरह तो रोल होते हैं। पर जब ये सामान सारा चला जाएगा ना, तो एक दिन भाई और मैं आधा एक घंटा लगा के पूरा सेटअप बिठा देंगे तरीके से। क्योंकि मैं वो नहीं लाया, जैसे भाई एक बैग लाया है जो मतलब वॉशरूम के लिए, एक पूरा बैग लेके चल जाओ, अपना फ्रेश व्रेश होके आ जाओ। मैं अपना बैग नहीं लाया। तो अभी तक यहीं पे सीन है। सुबह हमारा सेमिनार था, ठीक है, जिसमें बेसिक नॉलेज दे रहे थे सारे। टॉयलेटरी किट बोलते हैं उसको। किसकी क्या? हाँ टॉयलेटरी किट, मतलब बैग लाया टॉयलेटरी किट। बैग में ब्रश करके आ जाओ। नहीं टॉयलेटरी किट नहीं लाया मैं, मतलब स्पेसिफिक वर्ड, ठीक है। और सुबह सेमिनार था, वो लिया बेसिक इन्फॉर्मेशन वगैरह। अब रात को कोई कॉलेज वाली कोई पार्टी है, ठीक है, अब उधर जाएंगे रात को। टाइमिंग क्या उसके? 7। हाँ 7 PM टाइमिंग है। तो चलते हैं, और उसके बाद रात को व्लॉग एडिट करने में व्लॉग एंड भी करेंगे। और बेसिक अभी सब कुछ मैं बाद में दिखाऊंगा, अभी मुझे पता नहीं व्लॉग कैसे बन रहे हैं कैसे नहीं बन रहे हैं, पर आगे जाके एकदम बढ़िया हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे। व्लॉग वैसे आ रहे होंगे टाइम टू टाइम, शेड्यूल कर रखे हैं मैंने। ये देखो मधुमक्खी फिर आपकी। चलो ओके देन, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। और मैं सोच रहा हूँ नीचे जाके आया वहाँ जाके सोच रहा हूँ मैं थोड़ा कुछ ब्रेड कुछ खाने के लिए आता हूँ। ओके।
तो अभी मैं आया था अपना ISIC कार्ड लेने, और ये स्टूडेंट कार्ड की तरह ही होता है, ठीक है। और इस पर मतलब की तरह क्या है वही होएगा, पता नहीं, अभी बता दूंगा कंफर्म करके। पर इस पर आपको डिस्काउंट मिल जाता है बहुत सारी चीज़ों पे। तो अभी हम जा रहे हैं अपना दोबारा हॉस्टल, और वहाँ जाके रात को कोई मीटअप, कॉलेज का मीटअप वाली कुछ है सीन है, उधर भी जाना है। तो 7 बजे निकलना है और अभी बज रहे हैं 6। तो मिलते हैं हॉस्टल पहुँच के। अभी मैं यहाँ से जा रहा हूँ बस स्टैंड। ओके, तो आज हमारा था मीट एंड ग्रीट, और अभी हम घर आ गए हैं, और मतलब हॉस्टल आ गए हैं, ठीक है। बट अभी फ़िलहाल के तो यही घर है, ठीक है। और उसके बाद मीट एंड ग्रीट में हमने नए नए दोस्त बनाए। अगर फ़ोटो आएगी तो मैं साथ में अपडेट दे दूँगा। और आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। पता नहीं पिछले क्या जोड़ तोड़ के मैं व्लॉग बनाऊँगा, तो आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। और काफ़ी अच्छा था, काफ़ी एक्सपोजर, अलग अलग चीज़ें हमने देखी। और आज हमने पहली बार लिथुआनिया विलनेस का बर्गर भी खाया। तो ठीक है, मिलते हैं फिर किसी नए व्लॉग में। मेरी वीडियो लाइक शेयर कर देना, और चैनल कर देना सब्सक्राइब, इंस्टाग्राम पे कर लेना फॉलो। मिलते हैं फिर। ओके देन, बाय बाय।